क्या आपने कभी सोचा है ये सिंपल लेकिन यूजफुल स्टील स्पून आखिर कैसे बनता है? सबसे पहले स्ट्रॉन्ग स्टेनलेस स्टील शीट्स को बड़ी बड़ी कटिंग मशीन्स परफेक्ट साइज में काटती हैं। फिर आता है सबसे सेटिस्फाइंग पार्ट, मशीन्स हर कटे हुए पीस को हाई प्रेशर से प्रेस करती है और स्पून की बेसिक शेप तैयार हो जाती है। इसके बाद रोबोट्स हैंडल और बोल पार्ट को स्मूथ बेंड करते हैं ताकि पकड़ने में आरामदायक हो और शेप परफेक्ट हो। अब पॉलिशिंग मशीन स्पून को इतनी तेजी से शाइन करती है कि स्टील मिरर जैसा चमकने लगता है। आखिर में प्रिंटिंग, क्वालिटी चेक और पैकिंग, और आपका रोज के खाने वाला फेवरेट स्पून तैयार। ऐसी ही सैटिस्फाइंग फैक्ट्री वीडियोस के लिए चैनल को सब्सक्राइब करना न भूलें।